गुरु ब्रह्म महिमा अलेख शरण। नमस्कार दर्शक वृंद, आपण मानू आज राशिफल कार्यक्रम मु एस कुमार स्वागत जनावि। प्रतिदिन निजर राशिफल जानापी गुरुकृपा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करूँ और पाखे बेल आइकन को प्रेस करी ऑल नोटिफिकेशन ऑन करी दियंतु, जहाँफल आम जितेबले वीडियो अपलोड करूँ प्रथमे आपण वीडियो देखिपारे। आमर यही वीडियो रे आपण संपूर्ण पंचांग सहित मेष ठारु मीन पर्यंत बार गोटी राशि राशिफल विषय जानिपारे। वीडियो को दयाकरी शेष पर्यंत देखंतु। वीडियोटी भल लगी वीडियो को लाइक करंतु एवं आपणक प्रियजन पाखु शेयर करी जणांतु। एबे आसंतु जानिबा आज दिन संपूर्ण पंचांग विषय। आज 2021 मसीहा सेप्टेम्बर मास 26 तारीख रविवार, दिल्ली सोराद सन 1429 साल, स्वाधीन भारताद 75 वर्ष, महिमाद 194 वर्ष। उत्कल गजपति श्री श्री गजपति दिव्य सिंह देव महाराजा 64 अंक। सौरस्व आशीन मास 10 दिन, चंद्रमते आशीन कृष्ण पक्ष पंचमी तिथि, दिवा 12 घंटा 45 मिनिट पर्यंत। आजर सूर्योदय विरजा क्षेत्र को 5 घंटा 38 मिनिट, कन्या लग्न एकदंड 32 लिटा गते उदय। आज सूर्यास्त विरजा क्षेत्र को 5 घंटा 34 मिनिट, मीन लग्न एकदंड 10 लिटा गते अस्त। आज वृषचंद्र 60 दंड, कृतिका नक्षत्र अपराह्न 3 घंटा 9 मिनिट पर्यंत, यहापर रोहिणी नक्षत्र। आज जन्मित शिशुर वृष राशि वैश्यवर्ण दानव गण, अपराह्न 3 घंटा 9 मिनिट पर नरगण। आज मृत व्यक्तिर दुई पाद पुष्कर दोष, अपराह्न 3 घंटा 9 मिनिट पर एक पाद पुष्कर दोष। निषिद्ध खाद्य, आज बेल आमिष बिरी अदा मसूर निंब और पोड़ा जाइथिबा द्रव्य भक्षण निषेध अटे। आज अमृत जोग, दिवा 6 घंटा 26 मिनिट पर 8 घंटा 50 मिनिट मध्य एवं रात्रि 7 घंटा 58 मिनिट पर 9 घंटा 34 मिनिट मध्य, रात्रि 11 घंटा 58 मिनिट पर 1 घंटा 34 मिनिट मध्य एवं रात्रि 2 घंटा 19 मिनिट पर 3 घंटा 58 मिनिट मध्य। आज महेंद्र जोग, दिवा 4 घंटा 2 मिनिट पर 4 घंटा 50 मिनिट मध्य। आज काल बेला एवं बार बेला, दिवा 11 घंटा 40 मिनिट पर 2 घंटा 24 मिनिट मध्य। काल रात्रि, रात्रि 1 घंटा 2 मिनिट पर 2 घंटा 32 मिनिट मध्य। राहु काल, अपराह्न 4 घंटा 30 मिनिट ठारु 6 घंटा मध्य। गुलिक लग्न, दिवस बेला सप्तम भाग, रात्रि बेला तृतीय भाग। आज बिछा राशि घात चंद्र, अपराह्न 3 घंटा 9 मिनिट पर मकर राशि घात नक्षत्र, दिवा 12 घंटा 45 मिनिट पर मेष राशि और कर्कट राशि घात तिथि, मेष राशि घात 12।
ବନ୍ଧୁଗଣ, ଏବେ ଆସନ୍ତୁ ଜାଣିବା ମେଷ ଠାରୁ ମୀନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଦ୍ୱାଦଶ ରାଶିର ରାଶିଫଳ ବିଷୟରେ। ରାଶିଚକ୍ରର ପ୍ରଥମ ରାଶି ମେଷ ରାଶି। ଆଜି ମେଷ ରାଶି ସକାଶେ ଦ୍ୱିତୀୟ ଚନ୍ଦ୍ର ଅଶୁଭ ଫଳ ମିଳିବ। ବନ୍ଧୁବାନ୍ଧବ ମାନେ ସମସ୍ତେ ଆପଣଙ୍କର ଶତ୍ରୁ ପାଲଟି ଯାଇ ନିନ୍ଦାଗାନ କରିବେ। ଯେଉଁ କାର୍ଯ୍ୟ କରିବାକୁ ଚାହିଁବେ ତହିଁରେ ବାଧା ଆସିବ। ଘାତ ବାର ସକାଶେ ମନ ଓ ଶରୀର ଦୁର୍ବଳ ହେବ। ଦିବା ବାର ଘଣ୍ଟା 45 ମିନିଟ୍ ପରେ ଘାତ ତିଥି ଭୋଗ ହେଉଛି। ଏହାଦ୍ୱାରା ଅଶୁଭର ମାତ୍ରା ଅଧିକ ବୃଦ୍ଧି ହେବ। କିନ୍ତୁ ଷଷ୍ଠ ରବି ଥିବାରୁ ଉକ୍ତ ଅଶୁଭ ଫଳରେ କିଛି ପରିବର୍ତ୍ତନ ହେବ। ଆଜି ପ୍ରତ୍ୟେକ ମେଷରାଶି ବ୍ୟକ୍ତିମାନେ ରାତ୍ରରେ ଉଠି ସ୍ନାନ ଶୌଚ ହୁଅନ୍ତୁ। ଖୋଲା ଅଗଣା କିମ୍ବା ଛାତ ଉପରେ ପୂର୍ବମୁଖା ହୋଇ ଛିଡ଼ା ହୋଇ ସାଷ୍ଟାଙ୍ଗ ଶରଣ ହୁଅନ୍ତୁ। ରବିବାର ସକାଶେ ପଞ୍ଚାଙ୍ଗରେ କୁହାଯାଇଥିବା ଖାଦ୍ୟକୁ ବର୍ଜନ କରନ୍ତୁ। ରାଶିଚକ୍ରର ଦ୍ୱିତୀୟ ରାଶି ବୃଷ ରାଶି। ଆଜି ବୃଷ ରାଶି ସକାଶେ ଶ୍ରୀଚନ୍ଦ୍ର ଭୋଗ ହେଉଛି। ଏହା ଶୁଭ ଫଳ ମିଳିବ। ନୂତନ ବସ୍ତୁ କିଣାକିଣି କରି ଗୃହକୁ ଆଣନ୍ତୁ, ତାହା ଦୀର୍ଘସ୍ଥାୟୀ ହୋଇପାରେ। ଉତ୍ତମ ଭୋଜନ ମିଳିବ। ରାତ୍ରି ସମୟରେ ସୁନିଦ୍ରା ହେବ। ପଞ୍ଚମ ରବି ଗୋଚରରେ ଭ୍ରମଣ ହେତୁ ସନ୍ତାନମାନଙ୍କର ଶରୀର ଅସୁସ୍ଥ ହେବ। ତାଙ୍କ ସକାଶେ ମନରେ ଗଭୀର ଦୁଃଖ ଘଟିବ। ଏହାଦ୍ୱାରା ଅର୍ଥ ଉପାର୍ଜନର କ୍ଷମତା କମିଯିବ। ମନରେ ବିରକ୍ତି ଭାବ ଆସିବ। ଉତ୍ତର ପଶ୍ଚିମ ଦିଗରୁ ଆଜି କିଛି ଶୁଭ ଖବର ପ୍ରାପ୍ତ କରିବେ। ପ୍ରତ୍ୟେକ ବ୍ୟକ୍ତି ପ୍ରଭୁ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ନିୟମ ମାନି ଚଳନ୍ତୁ। ରବିବାର ନିଷିଦ୍ଧ ଖାଦ୍ୟ ଗ୍ରହଣ କରନ୍ତୁ ନାହିଁ। ରାଶିଚକ୍ରର ତୃତୀୟ ରାଶି ମିଥୁନ ରାଶି। ଆଜି ମିଥୁନ ରାଶି ସକାଶେ ଦ୍ୱାଦଶ ଚନ୍ଦ୍ର ଅବଶ୍ୟ ଅଶୁଭ, କିନ୍ତୁ କୃଷ୍ଣ ପକ୍ଷରେ ଶୁଭ କରାଇବ। ଯଦି କୌଣସି ସ୍ଥାନକୁ ଯିବାର ଅଛି ତେବେ ପ୍ରଭୁ ଅଲେଖଙ୍କୁ ଭୂମିରେ ଆଣ୍ଠୁ ମାଡ଼ି ପ୍ରଣାମ କରନ୍ତୁ ଏବଂ ଏହାପରେ ଯାତ୍ରା କରନ୍ତୁ। ଆଜି କୌଣସି ପଶୁପକ୍ଷୀ କ୍ରୟ କରନ୍ତୁ ନାହିଁ, ବିପଦରେ ପଡ଼ିପାରନ୍ତି। ନିଜର ମାନସିକ ସ୍ଥିତି ଆଜି ବିଗିଡ଼ି ଯାଇପାରେ, ଅତ୍ୟଧିକ କ୍ରୋଧ ହୋଇପାରେ। ନିଜକୁ ନିୟନ୍ତ୍ରଣରେ ରଖିପାରିଲେ ଅବଶ୍ୟ ବିପଦମାନ ବାଧା ଆସିବ ନାହିଁ। ରବିବାରର ନିଷିଦ୍ଧ ଖାଦ୍ୟକୁ ଗ୍ରହଣ କରନ୍ତୁ ନାହିଁ। ପ୍ରତ୍ୟେକ ନିୟମ ମାନି ଚଳିଲେ ନିଜକୁ ବହୁ ଶାନ୍ତି ମିଳିବ। ରାଶିଚକ୍ରର ଚତୁର୍ଥ ରାଶି କର୍କଟ ରାଶି। ଆଜି କର୍କଟ ରାଶି ସକାଶେ ତୃତୀୟ ରବିକୁ କୌଣସି ଗ୍ରହ ବାଧା ଦେଉନଥିବାରୁ ଅତି ଶୁଭ ଫଳ ଦେବେ। ଅଚାନକ କେଉଁଠାରୁ ଶୁଭ ଖବର ପାଇ ମନେ ମନେ ଭାରି ଖୁସି ହେବେ। ଏହି ସମୟରେ ଭଲ ଆୟ ହେବ। ନିଜ ମନରେ ଦାମ୍ଭିକତା ପ୍ରକାଶ ପାଇବା ସଙ୍ଗେ ସଙ୍ଗେ ଯେଉଁମାନେ କୁମନ୍ତ୍ରଣା ଦେଉଥିଲେ ସେମାନେ ଜୋକ ମୁହଁରେ ଲୁଣ ଦେଲା ପରି ଯେପରି ଜୋକ ପଛଘୁଞ୍ଚା ଦିଏ ସେମାନେ ସେହିପରି ପଛଘୁଞ୍ଚା ଦେବେ। ଏକାଦଶ ଚନ୍ଦ୍ର ବାଧାପ୍ରାପ୍ତ ହେତୁ ଶୁଭ ଫଳ ଦେଇପାରିବେ ନାହିଁ। ଆଜି ରବିବାର ସକାଶେ ବାରଣ କରାଯାଉଥିବା ଖାଦ୍ୟକୁ ଗ୍ରହଣ କରନ୍ତୁ ନାହିଁ। ଅପରାହ୍ନଠାରୁ ଘାତ ତିଥି ଭୋଗ ହେବ। ରାଶିଚକ୍ରର ପଞ୍ଚମ ରାଶି ସିଂହ ରାଶି। ଆଜି ସିଂହ ରାଶି ସକାଶେ ଦ୍ୱିତୀୟ ରବି ଅଶୁଭ, କିନ୍ତୁ ଏହା ବାଧାପ୍ରାପ୍ତ ହେତୁ ଅଶୁଭ ଫଳର ମାତ୍ରା କିଛି ପରିମାଣରେ କମ୍ ହେବ। ମନରେ ହତାଶ ଭାବ ଆସିବ ସତ, କିନ୍ତୁ ପର ମୁହୂର୍ତ୍ତରେ ତାହା ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ ଉଭେଇଯିବ। ଅର୍ଥ ଉପାର୍ଜନର କ୍ଷମତା କ୍ଷୀଣ ହେବ, କିନ୍ତୁ ଆବଶ୍ୟକ କଷ୍ଟରେ ପୂରଣ ହେବ। ଦଶମ ଚନ୍ଦ୍ର ଆଂଶିକ ବାଧାପ୍ରାପ୍ତ, ଏଣୁ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଶୁଭ ଫଳ ଦେଇପାରିବେ ନାହିଁ। ତଥାପି କେହି ନା କେହି ସାହାଯ୍ୟର ହାତ ବଢ଼ାଇବେ, କିନ୍ତୁ ଫଳ ବିଳମ୍ବରେ ମିଳିବ।
गोटे कथा मन रखतु, सिंह राशि अधिपति हेले रवि। आज मध्य रविवार, तेणु रविवार संपूर्ण निरामिष सहित पंचांगरे थिबा निषिद्ध खाद्य खाइबा बारण करंतु। निज शरीर सुस्थ रहिले प्रत्येक कार्य सुरुखुरे हेब। राशिचक्रर षष्ठ राशि कन्या राशि। आज कन्या राशि सकाशे जन्मरवि बाधाप्राप्त, एणु जन्मरविर अशुभ फल कन्या राशि को मिलिबो नाही। नवम चंद्र कृष्ण पक्षरे अशुभ फल मिलिबो। आज आपण सर्वदा निजकु नियंत्रण रखिबा को चेष्टा करंतु, सत् चिंतन करंतु, धर्म मार्ग रे जीवा को चेष्टा करंतु। लोक माने टाही टापरा करी विचलित करि पकाइबे, धैर्य धरि अपेक्षा करंतु। जिए आज निंदा करुची सीए काली तमर प्रशंसा करिब। एभली लोकठारु दूरेइ रहिबा बुद्धिमानर कार्य। गोटाए कथा सर्वदा ध्यान देबे, अहिंसा परम धर्म। आज रविवार पंचांगरे थिबा निषिद्ध खाद्य कौनसी रविवार खांतु नाही, खाइले लक्ष्मी असंतोष हेबे। राशिचक्रर सप्तम राशि तुला राशि। आज तुला राशि सकाशे द्वादश रवि अशुभ फल संपूर्ण देबे। आज अचानक कहारी सहित झगड़ा हो पारे, मान सम्मान जहाँ टिके थिबो जदि कळीरे पछिबे सबु चली जीव। आज अष्टम चंद्रर संपूर्ण अशुभ फल मिलिबो, जानवान दुर्घटना को एड़ाई देई हेब नाही। परिवार मध्यरे तमकु समस्ते संदेह करिबे, व्यवसाय रे बहुत क्षति हेबार जणा जाय। पार्टनर करूथिबा बेपार बुड़ी जिबार संभावना अछि। मद मांस ओ पंचांगरे थिबा जिनिसकु रविवार दिन त्याग करंतु, प्रभु परमेश्वरक दयारु समस्त सुख हेब। राशिचक्रर अष्टम राशि बिछा राशि। आज बिछा राशि सकाशे घातचंद्र सर्वदा अशुभ। शरीर रे विभिन्न पीड़ा मान हेब, लिंग जगत जंत्रणा भोगी पारंती, गोड़ बिंदा ओ छाती जंत्रणा हेब। निश्वास प्रश्वास नेबारे कष्ट अनुभव करिबे, परिवार मध्यरे आपणकु केही साहाज्य करिबे नाही। एकादशर भी शुभ फल मिलिबो, जहाँ मिलिबो ताहा घातचंद्र पाखरे अति क्षीण होइजिबो, तथापि अशुभ फल को कमाइ देब। आपण किंतु प्रति रविवार निरामिष रहिबा सहित पंचांगरे दिया जाइथिबा निषिद्ध खाद्य को बर्जन करंतु। प्रथमे प्रथमे कष्ट लागिबो, किंतु परे बहु उपकार मिलिबो। राशिचक्रर नवम राशि धनु राशि। आज धनु राशि सकाशे दशम रवि शुभ फल मिलिबो, षष्ठ चंद्र शुभ फल मिलिबो, किंतु एहा मात्र आंशिक बाधा प्राप्त। आज समस्त दिगरु शुभ फल मिलिबो। मन को दृढ़ करंतु, मन को मांदा कले समस्त कार्य नष्ट होइजिबो। प्राय एभली दिनटी मिलिबा कष्टकर हेबो, एणु आज निष्ठार सहित ब्रह्मचिंतन करंतु, सबु कार्य रे शुभ मिलिबो। मन उणा कले फल उणा हेबो, कारण जिए विद्यालय रे जेतिकी पठन करिबो परीक्षा रे सेतिकी नंबर मिलिबो। सत्चिंता ओ सत्कर्म ओ सेवा मनुष्यर भाग्य को बदलाई देई पारे। पंचांगरे थिबा निषिद्ध खाद्य को बर्जन करंतु, निरोगी रहिबे एवं धनर अभाव रहिबो नाही, लक्ष्मी देवी संतुष्ट हेबे। राशिचक्रर दशम राशि मकर राशि। आज मकर राशि सकाशे नवम रवि बाधा प्राप्त हेतु अशुभ फल देई पारिबे नाही। पंचम चंद्र
कृष्ण पक्षरे अशुभ। एणु आज मकर राशि सकाशे मध्यम फल मिलिप। कामरे बाधा आसिब, निंदा अपमान सत्ये धर्मरु ओहरी जान्तु नाही। धर्मर आहुला थिले नाबिक निश्चय बुलाई बुलाई उद्धार करिब। आपण किंतु धर्म को छाड़ंतु नाही। कौनसी रविवार दिन पंचांगरे थिबा द्रव्यमान खाद्यरे ग्रहण करंतु नाही। राशि चक्रर एकादश राशि कुंभ राशि। आज कुंभ राशि सकाशे अष्टम रवि ये मास सारा अशुभ हेब। या सहित जो शुभचंद्र शुभ बार और शुभ नक्षत्र थिबो सेही दिन ही मध्यम फल मिलिब, नचेत अन्य दिन मानकरे अशुभ हेब। तथापि कुंभ राशि सर्वदा चैलेंज को अग्राधिकार दिए। कुंभ राशि को सर्वदा दैवी शक्ति साहाज्य करे। तांको सहित जिए शत्रुता करिब, जदि कुंभ राशि व्यक्ति सत् धर्मरे थिबो तेबे से व्यक्ति निश्चय हार मानिब। राशि चक्रर द्वादश बा शेष राशि मीन राशि। आज मीन राशि सकाशे तृतीय चंद्र बाधा प्राप्त, हेतु मध्यम फल मिलिब। आज अर्थ देण नेण रे निजर प्राधान्य बजाई रखिबे। सप्तम रवि सकाशे खाद्य जनित गंडगोल होई मलद्वार और लिंग जगत व्याधि ग्रास करिब। प्रथम रु जाग्रत नहले रोगर प्रादुर्भाव वृद्धि होई जंत्रणा हेब। बेलहु सावधान हेबा बुद्धिमानर काम। सर्वदा ब्रह्म चिंतन रे रुहंतु, ब्रह्म चिंतन ही सर्वश्रेष्ठ उपाय।